बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें उस रब्बे ज़ुल जलाल के लिए जो तमाम जहानों का मालिक व खालिक है, और करोड़ दुरूद सलाम मोहम्मद वाले बैत मोहम्मद के लिए जिनकी खातिर अल्लाह ताला ने यह सारी कायनात बनाई है। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब दोस्त। मैं आप सब के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ गो हूँ कि मालिक कायनात आपको तंदुरुस्ती और सेहत के साथ लंबी ज़िंदगी अता फरमाए, आमीन। दोस्तों, मैं हूँ डॉक्टर हकीम सैयद शाहिद अब्बास नकवी बुखारी अल सादात दवाखाना साहिबा से। दोस्तों, आज हम बात करेंगे सीने की बीमारियों की। सीने की बीमारियों में सबसे जो पहली बात आती है वो है फेफड़ों के बारे में। फेफड़ा क्या है, फेफड़ों का क्या फंक्शन है। अल्लाह ताला ने जो हमें एज़ा रईसा में से जो दिल उज़्व रईस दिया है, उसके ये पंखे की अहमियत है। जैसे ये पंखा हवा देता है, इसी तरह ये हमारे फेफड़े भी दिल को हवा देते हैं। जब खून से दिल से गैर ऑक्सीजन बरदार होकर सारे जिस्म से गैर ऑक्सीजन बरदार होकर फेफड़ों में आता है, जब हम सांस लेते हैं तो ये फेफड़े उस खून को ऑक्सीजन बरदार बना देते हैं, यानी कि उसको खून को साफ़ कर देते हैं। फिर ये फेफड़े दोबारा दिल को भेज देते हैं और दिल सारे जिस्म में खून भेज देता है। जब यानी कि वो शरीयानों के ज़रिए ऑक्सीजन बरदार खून होता है और जो वरीदें होती हैं वेंस के ज़रिए गैर ऑक्सीजन बरदार खून सारे जिस्म से होकर वापस दिल में आता है और दिल दोबारा फिर फेफड़ों को भेज देता है। फेफड़ों में जब हम सांस लेते हैं तो हमारी सांस फेफड़ों में जाती है, तो वहाँ उस जो गैर ऑक्सीजन बरदार खून होता है उसमें दोबारा ऑक्सीजन की मिक़दार शामिल हो जाती है। ऑक्सीजन की मिक़दार शामिल होकर तो फिर वो फेफड़ों में चली जाती है। ये ऑक्सीजन की वजह से ही हमारी ज़िंदगी है। हम सांस ना लें या ये कुछ देर के लिए ये फेफड़े काम करना छोड़ दें तो इंसान का ज़िंदगी नामुमकिन हो जाएगी। तो अब चलते हैं खांसी के बारे में। खांसी क्या है। खांसी जो है ये दिमाग का नज़ला की वजह से होती है। जब दिमाग का नज़ला फेफड़ों पर गिरता है तो फेफड़े उसको दफ़ा करना चाहते हैं और उसको ऊपर उछालते हैं। इसके ऊपर उछालने की इस हरकत को खांसी कहते हैं। कदीम अतबा ने खांसी की बहुत सी अक़साम बयान की हैं, लेकिन जो आम ज़्यादा मशहूर हैं वो दो ही हैं। एक को तार खांसी कहते हैं जिसमें बलगम बाहर निकलती है, और दूसरी को खुश्क खांसी कहते हैं जिसमें बलगम नहीं होती, सिर्फ़ खांसी ही होती है, उसको खुश्क खांसी कहते हैं। अब हम चलते हैं असूल इलाज की जानिब। इसका भी नज़ले की तरह ही असूल है। अगर मादा रकीक हो तो उसको थोड़ा सा गलीज़ करने की दवाई देनी चाहिए ताकि ख़ारिज होने के काबिल हो सके। अगर ज़्यादा बलगम ज़्यादा गलीज़ हो गया, ज़्यादा मुजमद हो गया, ज़्यादा जम चुका है, जो नालियों से ख़ारिज नहीं हो रहा, तो उसके लिए ऐसी दवाई देनी चाहिए जो कि उस बलगम को रकीक करके जिस्म से ख़ारिज कर सके। तो हर खांसी को लिए एक जैसी दवाई नहीं देनी चाहिए। जैसे वो नज़ले के बारे में मैंने यही कहा था कि हर नज़ले ज़ुकाम वाले को एक जैसी दवाई नहीं देनी चाहिए, जैसे उसके मिजाज के मुताबिक होनी चाहिए। अगर नज़ला रकीक है तो उसको मुंजमद करने वाली दवाई देनी चाहिए जो उसको गलीज़ करके गाढ़ा करके उसको जिस्म से ख़ारिज कर सके। अगर ज़्यादा गलीज़ ज़्यादा मुजमद हो गया है तो उसको पतला करके बलगम को निकालने की दवाई देनी चाहिए। दोस्तों, आज तक हम इसी बात पर इत्तफ़ाक़ करेंगे। आगे मैं नेक्स्ट नुस्खे में खांसी के इलाज के बारे में बताऊंगा। तो मेरी आप तो तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि मेरे इस चैनल अल सादात दवाखाना को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, अपने और दोस्तों को अजीज़ों को शेयर करें ताकि चिराग जलता जाए, लोग फैज़ उठाते जाएँ और रोज़े माशर हमारे लिए बख्शिश की वजह बन सके। तो दोस्तों, आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे इस चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें और मेरे लिए दुआ करें कि अल्लाह ताला हम सब को आसानियाँ पैदा करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए, आमीन या रब्बल आलमीन।